अभी हम इसको मार्केट से लाए हैं और यह है मॉक्सी का एयर फिल्टर जाता है 350 रुपये से जाता है इसकी पैकेजिंग और सील लगा है। और अब इसको फिट करेंगे। इसको पहले हमको निकालना पड़ेगा। इसको हम थोड़ा सा पीछे करेंगे, फिर इसको इधर की तरफ खींचेंगे, फिर इसको नीचे थोड़ा दबा के फिर उस साइड करेंगे। इसको निकालना पड़ेगा, नहीं तो गिर जाएगा बाद में। इसको पीछे की तरफ करके फिर इसको हम अभी लगाएंगे और फिर टेस्ट करते हैं। आराम से करना है, नहीं तो फिल्टर टूटेगा। अब इसको करेंगे टाइट, अच्छे से टाइट करना है, नहीं तो टूट भी सकता है, साउंड भी नहीं आएगा फिर अच्छे से। हो गया टाइट, फुल टाइट हो गया। अब इसमें कपड़ा डालना हमको, अंदर से जो फिल्टर आ रहा है ना, इसमें कोई भी कपड़ा हो, इसमें कपड़ा डालना है। इधर से बताओ, इसमें कपड़ा छोटा डालना है, मैं तो अभी दिखाने के लिए बड़ा डाल रहा हूँ। और इससे इसको पैक कर देना है, नहीं तो इसमें पानी जाएगा ना तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। अभी तो वैसे ही सेफ्टी के लिए लगा रखा है मैंने, धूल वूल ना आ जाए इसमें। इसका साउंड देख सकते हैं, ऐसे फिट किया अंदर की तरफ धकेल के, और इसको टाइट किया बस। और यहाँ पे लगाना, अंदर नहीं लगाना है, नहीं तो वो पाइप काटना पड़ेगा फिर। उसको करते हैं स्टार्ट। अब इसको करेंगे स्टार्ट, देखते हैं साउंड कैसा है। अभी इसको ले जा रहे हैं बाहर टेस्ट करने के लिए, फिर बाहर जाके आपसे मिलता है। जैसा कि आपने देखा कि कैसे मेरी स्प्लेंडर बाइक की आवाज़ KTM बाइक जैसी हो गया। अगर आप भी ऐसा आवाज़ अपनी बाइक में करवाना चाहे तो आप इसे बाय कर सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन बाय कर सकते हैं। और ये मेरा चैनल का फर्स्ट वीडियो है और ऐसा ही नए नए वीडियो आते रहेंगे, तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। और इस वीडियो पर अगर 1K व्यूज़ आ जाता है तो इस चैनल पर दूसरा वीडियो आएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।